You must have heard me. You must have heard me. Hey, go on, yeah. Why do you keep listening to Bollywood? Woo! They keep talking about you. Why is that that you're so praised for? He's just a very nice guy. That's why we like to talk about him. I see. On it? No, I don't know. But they're talking about me. That's good. That's a good sign, no? So what all did he do in the movie before I call the last guy that I'm very fond of? What all did he do in this movie? He wrote the movie? Yeah, it's... You directed? Yeah. It's my film, yeah. Songs? Yes. Dialogues? Lyrics? Yes. Lyrics? Lyrics? Yes. Kitne paise bachaye humne is wale mein? Humne bahut How many people did we not pay? No, he was his own AD also. On set. Haan, iska AD hai. Na skaat le tu apni. Can we get also the cutest guy I ever met and the most saintest people of the all, Apar Shakti Khurana. First of all, इनको हक करके बहुत मजा आता है। बाजी कैसे हो? काफी सारी चीजें हक करता है आदमी। मेरे जो आपने बोला ना कि ये भी थे सॉन्ग्स भी लिरिक्स भी और उसे एडी भी ऐसे बोला तो मेरे पीछे एक जोक आ रहा था ऐसे मगर एडी चोटी का जोर लगाया उन्होंने हर तरह से सॉरी फॉर द बैड जोक अच्छा सर थैंक यू स्टिल एट इट या कभी मत छोड़ना तुम चाहे शूट पे जाइए यहां पे बुरे जोक्स तो होने चाहिए ना बाजी बिल्कुल होने चाहिए मुदस्सर सर सब कुछ करते हैं अच्छे जोक्स का जो सारा जिम्मा है वो इस फिल्म में बुरे जोक्स का मेरी पर्सनल लाइफ वो हैप्पीनेस वाला हैप्पीनेस वाला दिस इज नाइस दिस व्हाई मुदस्सर नो Why Mudassar? Yeah. अरे he's so cute. मुझे पता था कि ऐसी कोई random सा reason निकलेगा. Okay, so first time. एक बात बताइए आप लोगों ने पहले भी किया है या पहली बार कर रहे हैं? ये पहली. पैसे लेके पहली बार. Free में काफी बार. दोनों दिल्ली वाले हैं सर क्या करें? Okay, so जब मैंने पहली happy देखी, Friday को ही देखी और first Friday को ही मैंने message किया sir को कि I really liked your film. मैंने जिमी पाजी से number लिया and I was like whenever you're doing your next please let me know. And मुझे पता नहीं था कि वो please genuinely please हो जाएगा. Thank you so much sir. I had a great time. And since then you have changed the phone number, right? ना जैसे नहीं ऐसे कुछ है ऐसे है कुछ नहीं. तभी नहीं मिल रहा मैं क्या हो रहा है Can we also have the? I know I was like I like call everybody. Can everybody come up? Please now. The guys give it up for everybody. Give it up for Ali Fazal. The Anand team, sir, it's actually a joint team. The joint team of Happy Bhag Jayegi 1 and 2 because and there are no lines. And Piyush Bhaji, where's Piyush Bhaji? Why is he not there? Piyush Bhai, Piyush Bhai. I love how he's just... Do we have enough mics? And actually, honestly, just I'll take a second. My big brothers are here. It was very necessary actually, Jimmy sir. In very unavoidable circumstances, he didn't come. You can see his... contribution and what he means to this film, what he means to all of us actually here. So yeah, on behalf of him also, thank you everybody for turning up. Thank you guys. Questions? Questions? हाँ सिमरन तू ही पूछ रहा खाली. Anand sir, आपसे सवाल है. First of all, congratulations to the team. बहुत ही बढ़िया trailer रहा है. This is Simran Singh from Book My Show. Thank you. मेरा सवाल आपसे आनंद सर कि Jimmy sir के साथ इस बार इस film में इंसाफ होगा कि नहीं? मतलब Tanu vs Manu से हम देखते आए हैं कभी लड़की मिली नहीं. End time पे हमेशा छोड़ के गई. Happy भाग जाएगी मैं वैसे. तो इस बार कुछ उम्मीद है इंसाफ मिलने की? यार जब उनको नहीं मिल रही है ना वो ज्यादा स्कोर कर रहे हैं तो मुझे लग रहा है करने दो ना. कई बार ये भी चीज अगेंस्ट जाती है. एक क्यूट आदमी ऐसा रह जाए थोड़े टाइम तक अच्छा लगता है. थैंक यू सर. मुझे लगा नहीं आप मेरे बारे में ऐसा कुछ बोलोगे. हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन एनीबॉडी? या कैन गेट द माइक देयर. या सर माय क्वेश्चन वाज व्हाट वाज द एटमॉस्फेयर ऑन द सेट जब यहाँ पर जो एटमॉस्फेयर तो वहाँ शूटिंग के टाइम कैसे रहा? कि सवाल है किसके लिए सर? सबके लिए. ये सबके लिए काफी लंबा आंसर होगा. ये मुदस्सर आप दे दीजिए सर. आपने देखा ही होगा. वी एक्चुअली आर वी लुक फॉरवर्ड टू मीटिंग वन अनदर ऑल ऑफ अस. तो सेट पे भी ऐसा ही कुछ माहौल होता था. हमने कभी ये सोचा ही नहीं कि हम कोई बहुत सीरियस काम कर रहे हैं सब इकट्ठा होकर के. एक हंसी मजाक वाली फिल्म है उसको उसी स्पिरिट में और हम दोस्त बहुत अच्छे हैं एक्चुअली सारे. तो उस वजह से वो एक सर्टन
energy aapko nazar aayi hogi. We really look forward to meeting and seeing one another. So that was the atmosphere pretty much on the set. I hope I'm not I hope I'm not speaking too soon. Was that the atmosphere on the set? Absolutely. Yeah? I think trailer se aapko andaaza mil hi gaya hoga ki kitna maza aaya hame ye film banate hue. And honestly, everybody just got along so well with each other. It was, we had some tough locations to shoot at, tough weather to face, you know, during the shoot. But together as a team, we just stood strong with each other and we had a wonderful time. अगर पहली फिल्म की डायरेक्टर से है मेरा सवाल जी इधर जी अगर पहली फिल्म को देखा जाए तो वो फिल्म शुरुआत में तो अच्छी थी ही लेकिन माउथ पब्लिसिटी से काफी आगे गई क्योंकि उसकी कहानी बहुत अच्छी थी और बहुत छोटी छोटी प्यारी प्यारी चीजों को उसमें डाला गया था तो इस फिल्म में वो मासूमियत और वो कहानी के लेवल पे देखिए किसी भी राइटर की और डायरेक्टर की कोशिश ये होती है खास तौर से उस पर जब ये वाली जिम्मेदारी आती है कि अपनी ही फिल्म का वो दूसरा भाग बनाए तो ये जिम्मेदारी आती है उस पर कि जो इनोसेंस जो ऑनेस्टी ऑडियंस तक किसी लेवल पे पहुंची थी वो उसको बरकरार रखे हम जब मैं राय साहब के पास इस फिल्म की कहानी को लेकर के गया था तो हमने सिर्फ और सिर्फ उसी के बारे में सोचा था कि कोई एक चीज़ है जो जो ऑडियंस को उस फिल्म से जोड़े रखती है और जोड़े रखती आई है और वो चीज़ हमको इस फिल्म में नहीं खोना है तो हमारा अटेम्प्ट कभी ये नहीं था कि ओ हम सीक्वल बना रहे हैं आओ कुछ बड़ा बनाते हैं आओ इसको कुछ यू नो लेट्स मेक दिस मोर एक्सपेंसिव बिगर लेट्स कन्वर्ट इट इनटू अ फ्रेंचाइज वो नहीं था एक्चुअली हमको ये लगा अरे ये बात छू गई है किसी को तो ये बात क्यों ना और कॉन्फिडेंस के साथ क्यों ना दोबाला करके ऑडियंस तक पहुंचाई जाए तो यही एक एफर्ट मैं उसमें ऐड करना चाहता हूं अक्सर ना मुझे सर 10/10 होते हैं और उस पर 10/6 करके उसको देते हैं बात को जो आप जिस इनोसेंस की चीज़ों की बात कर रहे हो ही हिमसेल्फ इज अ वेरी ऑर्गेनिक एंड अ वेरी नेचुरल एंड काफ़ी यू नो इमोशनल बंदे हो खुद वो उनकी राइटिंग में डायलॉग्स में गानों में हमेशा आपको नजर आएगा सोनाक्षी एक सवाल आपसे सर आपसे ये सवाल था कि ये वाली हैप्पी फिर भाग जाएगी पहले वाली हैप्पी से कितनी अलग और अलग तो है ही लेकिन कितनी बेहतर है या उससे भी बेहतर है कैसी नहीं देखिए मेरी नज़र में तो ऐसा है कि दो हैप्पियों के बीच में चुनना कभी कभी इस मर्द को इस दुविधा में मत डालिएगा कि उसमें उससे ये पूछा जाए कि दो लड़कियों में से उसको एक चुनना हो नेवर पुट अ मैन इन दैट स्पॉट बट यू नो आई हैव रिटन बोथ टू मी बोथ दी स्टोरीज माई बेबीज आई के नॉट पिक between the two of them but ek baat main aapko zarur kehna chahunga ki ek kisi model ka dhyan na rakhte hue kisi ek khake ka ek dhanche ka dhyan na rakhte hue aap ye baat pakad lenge immediately ki ye happy aur ye happy ek dusre se bahut mukhtalif hain you know they are very different girls they represent the same emotion which is happiness I you know when I picked the title of this film I always and I've at different times said it to members of my cast I always believe happiness is one emotion in your life if you don't cherish it don't look after it don't protect it wo bhag jayega you know that for me has always been what the title stands for so they are for me both these girls are two remarkable representations of happiness shrinakshi aur dina aap dono se ye sawal hai jaise ki aap is film mein dono hi happy hain asal zindagi mein aisi kaun si cheeze hain aisi kaun si baatein hain jo aapko hamesha happy rakhti hain mera kaam mujhe bahut happy rakhta hai I think I live for my work and what I do it brings me immense joy bahut maza aata hai and isliye I don't treat it like work I treat it like something that I'm just so passionate about and that brings me a lot of joy kaam ke alawa meri family mere friends khana you know basic things the small joys in life anand sir aapse sawal hai aapke straight aina aapke I think you all already know that good food makes me so happy and I think Anand also knows this because I don't know why it doesn't show but I love working with Color Yellow because there are five because some girls have all the luck two lunches two dinners then one in between tea time snack everything Color Yellow wow, is a special bas karo yaar bas this is embarrassing now sab ladkiyan jealous ho rahi hai yahan par mera khoon jal raha hai yahan pe meri aatma jal rahi hai andar se आनंद सर आपसे सवाल है आपके स्ट्रेट में सर
आपके राइट में स्ट्रेट में जी, आपसे सवाल है कि चाइना को ही क्यों चीन को चुना है, क्योंकि पिछले बार पाकिस्तान था और इस बार चीन है, और जो रिलेशनशिप रहे हैं इंडिया पाकिस्तान सॉरी चीन के हैप्पी भी रहे हैं, मिलने जुले हमेशा टाइम टू टाइम होते रहे, तो कोई खास कारण है? और कहीं ना कहीं से व्यंग्यात्मक तरीके से क्या हम वो भी देखेंगे इसमें फिल्म में? कहीं बारे में बेहतर मुदस्सर बताएगा, बट उससे पहले मैं ये बता देता हूँ कि कहीं ना कहीं एंड ऑफ द डे हम लोग फिल्में बनाते हैं, हमारा कुछ हम इसके बियॉन्ड कुछ नहीं कर सकते, पर ये हमारे पास एक मीडियम है जिसके ज़रिए हम कुछ दो चार बातें बोल देते हैं, उसका कितना असर होता है वो नहीं पता, मेन हमारा मकसद होता है आप लोगों का एंटरटेनमेंट, ऑडियंस का एंटरटेनमेंट, बट अगर हैप्पीनेस इन जगहों पे जुड़ जाए तो कोई बुरी बात नहीं है, अगर हमसे इतना भी हो जाए कि कहीं ना कहीं इसको हम उस चीज़ से कनेक्ट कर दें, एक हैप्पीनेस से कनेक्ट कर दें, चाहे आप पाकिस्तान की बात करें या चाइना की बात करें, सॉल्व हम में से कोई नहीं कर पाएगा, बट हम अपने मीडियम की तरफ से एक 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 खुशी, एक एक एंटरटेनमेंट, एक एक कॉर्डियल चीज़ आप बोल लीजिए, अगर हम दे पाएँ उससे बेहतर कुछ नहीं। कृषिका जी, मेरा सवाल आप, एक्चुअली एक मैं ना आपके ना आपके सवाल में आपका जवाब था बहुत खूबसूरत। दरअसल क्या है, हास्य व्यंग जो होता है, यू नो ह्यूमर थ्रू सार्केज्म और थ्रू सैटायर, वी शुड ऑल डेवलप एन एपेटाइट फॉर इट, एंड क्योंकि रिश्ते नरम गरम रहते हैं इन मुल्कों के साथ, मुझे लगता है कि इसलिए और उस पर हंसने की ज़रूरत है, ताकि यही एक तरीका है रिश्ते सुधारने का। मैंने वन के वक्त पे ना एक बड़ी किसी ने प्रेस के ही साथी ने मुझसे एक सवाल पूछा था, मैंने उनको बोला था कि उन्होंने कहा था पड़ोसी को क्यों पिक किया आपने, मैंने कहा ऐसा है कि आप अगर एक घर में रहते हैं, अगर पड़ोसी बालकनी में कच्चे भी सुखाता है तो पड़ोसी पड़ोसी होता है, यू नो तो वो जो एक एक फ्रेंडमीज वाले जोन में, ख़ास तौर से ये दो मुल्क हैं, ऑल द मोर रीज़न दैट वी शुड हैव फिल्म्स दैट स्पीक अबाउट देयर कल्चर वर्सेस आवर कल्चर, अ सर्टेन बॉर्डर टेंशन दैट कीप्स प्रॉपिंग अप विद बोथ दीज कंट्रीज। सो या एक्चुअली दैट्स अ वेरी गुड क्वेश्चन, सॉरी आई इंटरप्टेड समबडी, यस शूट। कृषिका जी, मेरा सवाल आपसे है, इंडस्ट्री में जिस तरह का चलन है उसके विरुद्ध जाकर आप वुमेन ओरिएंटेड फिल्मों को इतना प्रमोट क्यों करती हैं, और इतने सालों से क्या आप कॉन्फिडेंट रहती हैं कि वो अच्छा कर पाएंगी, चाहे वो नीलबट्टा सन्नाटा हो या बड़ी वुमेन ओरिएंटेड फिल्म हो कंगना वाली? ऐसा कुछ नहीं है कि मैंने सिर्फ वुमेन ओरिएंटेड फिल्म प्रोड्यूस किया है, क्योंकि मैंने स्टार्ट किया था अनजान अनजानी और देसी बॉयज से, तो इट इज़ ऑल मेल्स ओनली इन दैट, सो ऐसे कुछ नहीं है, इट डिपेंड्स ऑन द कंटेंट विच आई रियली एन्जॉय, एंड यस वुमेन ओरिएंटेड सब्जेक्ट एक्चुअली वुमेन कैन कनेक्ट इवन मोर, सो आई एन्जॉय दोज मोमेंट्स टू। थैंक यू। हाय आनंद, दिस इज प्रियंका टुवर्ड्स योर लेफ्ट। हाय दिस इज प्रियंका फ्रॉम इंडियन एक्सप्रेस। आनंद, वी सॉ द सॉन्ग फ्रॉम जीरो एंड एवरीवन इज टॉकिंग अबाउट दैट, बट एज अ डायरेक्टर हाउ इज इट फॉर यू टू शूट यू नो टू सुपर स्टार्स, and how was it to be on the sets with them? I was very happy there. I was really happy there. But does it get difficult to shoot two superstars and you know to have them in one frame? Nahi, mujhe nahi lagta aisa, matlab I've been very fortunate in that way. Ye as a director nahi jawab de raha hu, as a person, as a human being bol raha hu. If you meet somebody और आपको उनके बीच में या आप उनसे बात करते हो, अगर वो इंसान आपको समझ में आ जाता है, फिर वो स्टार नहीं रहता, वो एक एक ऐसा रिश्ता बोल दूंगा या एक ऐसा माहौल बोल दूंगा कि वो दोनों इतने बड़े हैं कि उन्होंने मुझे कभी ये महसूस ही नहीं होने दिया कि वो सुपरस्टार है, तो ये उनकी उनका बड़प्पन है। हाय जैसी, गायत्री हियर फ्रॉम मिडडे ऑनलाइन। So, since this is your debut film, so how was it shooting with everyone? And I also heard that you would sing songs to impress Sonakshi on the sets. So, please tell us about that. नहीं, बहुत अच्छा था, क्योंकि मेरी पहली फिल्म थी, तो मैं थोड़ा डरा हुआ था पहले के, क्योंकि मैंने इतने बड़े सुपरस्टार्स के साथ काम करना था, पर जब मैं सेट पे गया तो मुझे पता ही नहीं चला कि कैसे सारे दिन निकल गए, स्पेशली क्योंकि सोना ऑलरेडी पंजाबी गाने सुनते हैं पहले से। सो उस टाइम मेरा एक गाना आया था, तो मैंने सोनाक्षी को सुनाया, तो उन्होंने इनको अच्छा लगा, तो उन्होंने प्रमोट भी किया बड़े अच्छे से। सो उस टाइम मुझे पता चला कि यार ये तो पंजाबी लड़की है पूरी,
क्योंकि इनकी प्लेलिस्ट में मैंने बाद में गाने देखे, सारे ऑलमोस्ट पंजाबी गाने ही थे. सो बड़ा मजा आया. सो बहुत अपनापन फील हुआ वहाँ पे. मतलब मुझे कुछ ऐसा नहीं लगा कि मैं पंजाब से आया हूँ यहाँ पे और ये लोग सब पहली बार मेरे साथ काम करेंगे. स्पेशली मुदस्सर सर ने मुझे बहुत सपोर्ट किया इस चीज़ में. सब लोगों ने, मतलब मुझे बहुत अच्छा फील हुआ. ऐसा लगा ही नहीं कि मेरी पहली फिल्म है. मोमेंट रिक्रिएट कर सकते हैं क्या दोनों के साथ में यहाँ? Why not? You should. Now you're anti nervous. Jesse Gill stage पे और गाना ना गाए ये नहीं होना चाहिए. ये तो गलत बात है. Jesse. जरूर. नी मुंडा जट्टा दा नी ओ बलिए तेरे करके गिटार सिखदा एनरिके दा हीरो सुन सुन के तेनू करना प्यार सिखदा मुंडा जट्टा दा नी ओ बलिए तेरे करके गिटार सिखदा एनरिके दा हीरो सुन सुन के तेनू करना प्यार सिखदा ओ जे मेरी खाली पैसा एक भी नहीं तेरे डैड वांगू डैड मेरा रिच भी नहीं जे मेरी खाली पैसा एक भी नहीं तेरे डैड वांगू डैड मेरा रिच भी नहीं तेनू सच दसा लेके पैसे नी मैं यारा तो उधार सिखदा मुंडा जट्टा दा नी ओ बलिए तेरे करके गिटार सिखदा मुंडा जट्टा दा नी ओ बलिए तेरे करके गिटार सिखदा. थैंक यू सो मच. सोनाक्षी और डायना आपसे एक सवाल है, दोनों हैप्पी से एक सवाल है. सिंस द मूवी इज बेस्ड ऑन एन एस्केप जहां पे मतलब हैप्पी भाग रही है, अपनी लाइफ में रियल लाइफ में कोई ऐसा कोई एस्केप रहा है जो हिलेरियस रहा हो और जो यादगार रहा हो? आई थिंक सोनाक्षी इज टू मेनी ऑफ दोस नाउ, शी इज पिकिंग वन. कौन सा वाला बोलूं? ये समझ नहीं आ रहा. बट हुए हैं ट्यूशन टीचर से एस्केप, कभी कभी स्कूल से एस्केप, कॉलेज से, कभी कभी घर से एस्केप, कभी कभी अपराजी से एस्केप. बहुत हुए हैं. आई हैव नॉट रियली एस्केप्ड सो मेनी थिंग्स बिकॉज आई जस्ट डोंट हैव द नैक फॉर एस्केपिंग एक्सेप्ट इन हैप्पी आई थिंक. But yeah, like in college, a little bit here and there, I used to bunk class because it was very boring. It was 8 in the morning, so I used to rather sleep.